हेलो दोस्तों। तो चलिए आज कुछ इटालियन टाइप बनाते हैं। आपने आलियो ई ओलियो पास्ता तो सुना ही होगा। बस वही बनाएंगे, बस पास्ता की जगह हम नूडल्स यूज़ करेंगे। सबसे पहले पानी बॉईल करेंगे, 1 चम्मच ऑयल और थोड़ा सा नमक डाल के। बॉईल हो जाए तो नूडल्स डाल देंगे। नूडल्स सॉफ्ट हो गए हैं, अब इसे छान के साइड में रख देंगे। एक कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल लेंगे और गर्म होने पर डाल देंगे 1 टेबलस्पून चॉप्ड गार्लिक, हाफ टेबल स्पून चिली फ्लेक्स और हाफ टेबल स्पून ऑरिगेनो। अच्छे से फ्राई करके हाफ कप पानी डाल देंगे। 5 मिनट कुक करके बॉइल्ड नूडल्स डाल देंगे। पानी को अच्छे से सुखा लेना है। पानी सूखने के बाद स्वादानुसार नमक डाल देंगे और लास्ट में थोड़ा सा धनिया डाल देंगे और गरम गरम सर्व कर लेंगे।